हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे बायो कॉम्बिनेशंस नंबर 6। ये होम्योपैथिक मेडिसिन है। ये कोल्ड कोराइज़ा मतलब जिनको बार बार सर्दी होती है, खांसी होती है, कफ जमा होता है, उनके लिए बहुत ही असरदार मेडिसिन है। बच्चे भी, छोटे छोटे बच्चे भी ये मेडिसिन ले सकते हैं। इसकी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। बड़े हो तो 4-4 गोली सुबह दोपहर शाम, और छोटे बच्चे हो तो 2-2 गोली सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं।